नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आज है डे 1 फिटनेस ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी का पहला कदम। आज मैं कर रहा हूँ एक सॉलिड स्ट्रेंथ और कंडीशनिंग वर्कआउट, जिसमें सिर्फ एक सेट होगा पर पूरी बॉडी चैलेंज होगी। वर्कआउट के पहले मैं अपने मेन टूल्स को मैं रेडी कर लेता हूँ। बैटल रोप हो गया, स्लेजहैमर हो गया और एक बड़ा सा टायर है जिसको मैं रोल करूँगा। ये बेसिक रियल स्ट्रेंथ करने के लिए परफेक्ट है। सबसे पहले बैटल रोप के दो वेरिएशन होंगे, एक नॉर्मल वेव और एक अल्टरनेट हाई वेव्स। इससे शोल्डर, आर्म्स और स्टेमिना तीनों ही इम्प्रूव होते हैं। फिर आता है स्लेजहैमर टायर पर लेफ़्ट और राइट आर्म से हैमरिंग होगी। ये पावर और कोऑर्डिनेशन दोनों के लिए ट्रेन करता है। हर स्ट्राइक के साथ एनर्जी रिलीज होती है और स्ट्रेस भी कम होता है। उसके बाद मैं करूँगा टायर पुल डाउन। ये बैक और लेग्स के लिए क्लियर एक्सरसाइज है। पूरी बॉडी इंगेज होता है इसमें और स्पेशली ग्रिप और कोर मसल्स। और एंड में मैं कुछ मेरे पास मेडिसिन बॉल तो नहीं है, बट मेरे पास कुछ स्टोन है जिससे मैं करूँगा। बट नेक्स्ट टाइम मैं कुछ देखता हूँ, मैं कुछ सैंड बैग यूज़ करूँगा। दिखने में सिंपल लगता है पर कंट्रोल और बैलेंस के लिए बहुत इफेक्टिव है। ये मेरा डे 1 का रूटीन रहेगा। सिर्फ एक सेट है लेकिन फुल पावर के साथ। हर दिन थोड़ा आगे बढ़ना है, ये की है। अगर आप भी स्ट्रेंथ और स्टेमिना इंप्रूव करना चाहते हो तो फॉलो कीजिए हमारे YouTube चैनल को और इस जर्नी का हिस्सा बनिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना वर्कआउट।